السلام علیکم دوستو، میرا نام رشاد محمود ہے اور میں اسپورٹس ایڈیٹر ہوں ڈان اخبار کا. میرے پروفیشن میں تقریباً 29 ایئرز مجھے ہو گئے، 29 سال ہو گئے. میں نے کراچی یونیورسٹی سے ماسٹرز کیا تھا انٹرنیشنل ریلیشنز میں، لیکن اسپورٹس سے کیونکہ دلچسپی بہت تھی تو اسپورٹس جرنلزم کو اپنا کیریئر بنایا. دی نیوز اخبار جو کراچی سے نکلا تھا 1991 میں، دیٹ واز مائی فرسٹ جاب. اینڈ سنس دین آئی ہیو بین ٹو بی بی سی انگلینڈ اور عرب نیوز میں جدہ میں اسپورٹس ایڈیٹر رہا ہوں 3 سال. پھر میں نے ہیرلڈ کے لیے کام کیا اور 13 سال سے ڈان کے لیے کام کر رہا ہوں. سو دس پوڈ کاسٹ سیشن دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو ہیئر از ہوپ فلی گوئنگ ٹو بی ویری ایکسائٹنگ، بیکاز اسپورٹس ویسے بھی بہت ایک پاپولر چیز ہے پاکستان میں، خاص طور پہ کرکٹ. آئی ہوپ کہ ادر اسپورٹس پہ بھی بات ہوگی اور آپ اسی طرح انٹرسٹ لیں گے. اور میرے ساتھ چیٹ میں ہوں گے عمار، از اے ویری بڈنگ اینڈ برائٹ اسٹوڈنٹ. اوکے، ہیلو گائز. آئی نو پاکستان کرکٹ ہیز بین بگ، اور پہلے بھی بہت ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں پاکستان کرکٹ میں. آف کورس آئی مین دیکھے، جو اس دفعہ ورلڈ کپ میں پرفارمنس رہا پاکستان کا وہ اتنا اچھا نہیں رہا. اینڈ دیور آف کورس ڈاؤٹس، ڈاؤن فال. وہ بیسکلی میرا جو اس میں تھا کہ ہر دفعہ ہی ایسا ہوتا ہے، مطلب آپ جب تک بہت ہی بری طرح نہیں ہار جاتے تب تک آپ کا وہ نہیں ہوتا. ٹھیک بات ہے، لیکن اس میں یہ تھا کہ وہ آف کورس جو چیز نظر آ رہی تھی وہ یہ تھی کہ سرفراز احمد ویسے جو کیپٹن ہے وہ ویسے تو کانفیڈنٹ رہتا ہے یا بہت زیادہ وہ ووکل رہتا ہے فیلڈ میں، لیکن آئی تھنک اس دفعہ یہ چیز ایک ہمیں پتہ چلی تھی کہ انضمام الحق جو کہ چیف سلیکٹر تھے وہ وہاں پہ پہنچ گئے تھے اور وہ جا کے بہت زیادہ اوور بیئرنگ ان کا پریزنس تھا، جس کے سرفراز ظاہر ہے بہت جونیئر ہے ان سے، تو وہ بہت یعنی پلئنگ 11 تک وہ بنا کے دے رہے تھے. سرفراز واز ناٹ ہیپی ود اٹ. تو اس کے بعد پھر فائنلی یہاں جب پریس نے لکھا اس کے بارے میں، انکلوڈنگ مائی سیلف آلسو، میں نے بھی لکھا اس کالم کہ بھائی انضمام الحق از اے چیف سلیکٹر، ہی سلیکٹڈ دا ٹیم، از ہز جاب از اوور، اب آپ کھیلنے دیں کھلاڑیوں کو. تو آئی تھنک اس کے بعد سے جب 5 میچز کے بعد اس کو واپس بلوایا پی سی بی نے، تو پھر اس کے بعد اگلے 5 میچز پاکستان نے جیت لیے. دیٹ واز اے ویری ڈراسٹک. تو ایک آپ کو لگتا نہیں ہے کہ جیسے سرفراز، آپ نے بولا کہ ووکل کم ہو گئے تھے کافی، ایک ان کا سرفراز کو جہاں تک میری نالج ہے وہ ہمیشہ میں نے اسے ایز اے کیپٹن کھیلتے ہوئے دیکھا ہونا ہے، رائٹ، جب کراچی 19 اور ایون ریجن وغیرہ سر جگہ. تو ان کا جو ایک ایٹیٹیوڈ ہے مطلب ہمیشہ سے ووکل ہے کافی زیادہ، پلیئرس کو کافی زیادہ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں، اوور ہو جاتے ہیں، کبھی کبھار ہو جاتا ہے، بٹ یہ سٹائل اوور ہونا صحیح ہے، بٹ یہ سٹائل ان پہ میچ نہیں کرتا کافی ٹائم سے. جو ورلڈ کپ میں انہوں نے کافی میں نے سنا کرٹیسائز کیا لوگوں نے کہ بھائی آپ بہت کہتے ہیں، اس کے وہ سٹائل کا ختم ہونے کے بعد ان کی میرے خیال سے زیادہ وہ افیکٹ ہوئی ہے ان کی پرفارمنسز ایز اے کیپٹن بھی. ہاں صحیح بات ہے. اور وہ آئی تھنک کہ وہ جو بات یہاں پہ کہی جا رہی تھی کہ اگریسولی کھیلنا پڑے گا، تو وہ اتنا اگریسو نظر نہیں آیا. بعض دفعہ ٹاس جیت کے بھی غلط ڈیسیشن لیے، بیٹنگ ان کو دے دی انڈیا کو، آسٹریلیا کو، تو وہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ میٹر کرتی ہیں. بٹ آئی تھنک کہ ابھی جو مجھے لگ رہا ہے وہ تو یہ کہ ان کو ریٹین کیا گیا ون ڈے کے لیے، لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ٹیسٹ میں شاید کوئی اور کیپٹن آئے گا، اظہر علی یا بابر اعظم، تو اس کا دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن اظہر علی، ڈو یو تھنک اٹس اے سوٹیبل ریپلیسمنٹ؟ بیکاز میں نے جو جتنا کرکٹ فالو جتنا کری ہوگی، اظہر علی کے بعد جب تک کیپٹنسی نہیں تھی اس کی پرفارمنسز آپ کے پاس ہیں سامنے، رائٹ، ہر اس میں ایوریج ان کا اچھا سکور تھا، جی جی. اس کے بعد ون ڈے میں بھی پرفارمنس ان کی سفر ہوئی، کیپٹنسی کے بعد اس میں بھی سفر ہوئی، سیم ایز سرفراز، بٹ سرفراز کا میچ کے جو وننگ ریٹ تھا وہ بڑھ گیا بالکل. اور آئی تھنک اظہر بیسیکلی ایک ڈیفینسو اسکول آف تھاٹ کا ایک آدمی ہے، وہ ڈیفینسو کیپٹن ہے، وہ اگریسو کیپٹن نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو اباؤٹ بابر اعظم، بیکاز بابر اعظم نے کسی لیول پہ کیپٹنسی نہیں کی ہے، تو وہ تو دیکھنا پڑے گا. لیکن آئی تھنک یہ ایک ٹرینڈ بھی جو ایک بیچ میں نظر آ رہا ہے کہ اب ہمارے جو فاسٹ بالرز ہیں وہ بیک آؤٹ کر رہے ہیں ٹیسٹ میچز سے. محمد عامر کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں کھیلوں گا ٹیسٹ میچز، ابھی وہاب ریاض نے کہہ دیا. تو یہ بھی ایک ٹرینڈ ایسا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ پلیئر پاور جو ہے وہ ایمرج کر رہی ہے، اور وہ پاکستان کرکٹ بورڈ ایک ہیلپ لیس اس کے آگے ہے کہ وہ ہاؤ کین دا بالر ڈیسائڈ کہ میں نہیں کھیلوں گا. جی جی، ان اس پرائم ایبسولوٹلی. تو وہ اس کو ان کو کوئی کوڈ آف کنڈکٹ میں باؤنڈ کرنا چاہیے ان کو کہ آپ کو سارے فارمیٹس کھیلنے پڑیں گے. ٹھیک ہے، وہ تھوڑا تھوڑا آپ کو ریسٹ دے سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ بھائی آپ کھیلیں گے نہیں فار انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے. لیکن آپ کو لگتا ہے سب کانٹیننٹ میں ٹیسٹ کلچر ویسے بہت کم ہو گیا ہے،
इंडिया है एक अलग, उनकी सीरीज होती है पांच मैच के, पांच टेस्ट है मैच है, पाकिस्तान तीन ज्यादा उसने कब खेला लास्ट टाइम मुझे नहीं याद कि तीन टेस्ट ज्यादा उसने कब खेला। सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, लेकिन वो आई थिंक कि वो टेस्ट कल्चर ठीक है शायद कम हो गया, लेकिन टेस्ट मैचेस जो हैं वो इतने इंटरेस्टिंग हो, अभी आप देखिए ऐसी सीरीज जो हो रही है क्या जबरदस्त हो रही है, हर मैच में इतना जबरदस्त है, तो वो आई थिंक टेस्ट मैच का फ्लेवर कम नहीं हुआ है, वो बस उसका कल्चर सबकॉन्टिनेंट में कम हो गई है। इंडिया की भी सीरीज चल रही थी, एक अफगानिस्तान वाला मैंने सुना, अफगानिस्तान ने बहुत टफ टाइम दिया जी जी बांग्लादेश को, बांग्लादेश को, लेकिन एक एशेस तो एक प्रेस्टीजियस है। प्रेस्टीज जी जी बिल्कुल सही है, ठीक है, आई थिंक उसको यही मैं कह रहा था कि उसमें एक इनको जरूरत है कि ऑफकोर्स पाकिस्तान में मैचेस शुरू हों, ये तो बहुत ही ज़रूरी है कि एक थोड़ा सा पता चले, वो हम लोगों ने वो एरा देखा हुआ है कि जहाँ पे लिटरली आई मीन एक टीम अभी यहाँ खेल रही होती थी गई नहीं होती, दूसरी टीम आ जाती थी, इतने ज़्यादा टीम्स आती थी और प्लेयर्स आई मीन लिटरली यू कुड मीट देम इन द होटल्स और ऑटोग्राफ ले रहे हैं, और वो सारे जो आइडल्स थे हमारे, हम लोगों ने उनसे हाथ मिलाए, उनसे ऑटोग्राफ लिए, उनके साथ बात की, तो दैट वॉज अ ग्रेट मोटिवेशन फॉर पब्लिक ऑल्सो और प्लेयर्स ऑल्सो, कि वो अपने जब इमरान खान को यहाँ पे ग्राउंड्स में खेलते हुए देखा वकार ने, वसीम ने, तो फिर उन्होंने उनको आइडियलाइज करके फिर शुरू की बॉलिंग, तो उस तरह की कल्चर ख़त्म हो गया पाकिस्तान में, वो बड़ा अनफॉर्चुनेट बात है। एक उसके अलावा भी उसकी वजह से बहुत हमारी स्ट्रीट क्रिकेट बहुत अफेक्ट हुई है मेरे ख्याल से। जी जी, एक टाइम था कि साहब जहाँ शाम में चार बजे निकलें और आपको सिर्फ हर जगह मिले, बिल्कुल अब तो बहुत कम हो गया, वो चीज़ कम हो गई, बिल्कुल सही है। आई थिंक ये उसमें थोड़ा सा मोबाइल फोन्स का भी हुआ है, काफ़ी ज़्यादा लोग उससे वो रहते हैं, लेकिन ये कि आई थिंक ये वो ग्राउंड्स भी एक जो यहाँ पे कही जाती है बात की, जो एक लैंड माफिया है उसने ग्राउंड्स पे कब्जे कर लिए हैं, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े ग्राउंड्स होते थे कराची में, एक एक ग्राउंड पे पांच पांच मैच हो रहे होते थे, फ्यू मेंबर बहुत तो छोटे हो गए, लेकिन क्या है मैं मुझे याद है वो मलीर की साइड पे अभी भी ऐसा हो रहा है, लेकिन अभी रिसेंटली मतलब जो कुछ एरियाज है जहाँ मट्टी वाले ग्राउंड होते हैं बहुत सारे अलग अलग खेल रहे होते हैं बच्चे, लेकिन बहुत दफा फिर वही हो रहा है कि आप वहाँ पे बाउंड्री वॉल कर देते हैं, बिल्कुल कब्जा माफिया हो जाता है। नहीं, इसको जरूर बहुत सी चीजों को चैनलाइज करने की जरूरत है, हमारे यहाँ जो ज्यादातर लड़के आते हैं वो एक तो विलेजेस से आते हैं, रूरल एरिया से आते हैं, या यहाँ पे भी आउटस्कर्ट से आते हैं, तो उनकी ग्रूमिंग नहीं होती प्रॉपरली। वो एक ज़माने में सजेस्ट किया था बहुत से लोगों ने, और इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम लोगों ने शहरयार खान साहब जो चेयरमैन थे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, उनको सजेस्ट किया था कि आप ग्रूमिंग क्लासेस लें, बिकॉज बहुत सारी चीज़ें प्लेयर्स को पता नहीं होती हैं। तो उसमें मैं आपको एक मतलब एक मज़े का इंसिडेंट ये सुनाता हूँ कि उसमें जिस तरह से यहाँ पे अब्दुलरज़ाक को जब इन्होंने सेलेक्ट किया था वर्ल्ड कप के लिए 1999 में, तो अब्दुलरज़ाक जो थे उन्होंने आके जावेद मियांदाद जो पाकिस्तान टीम के मैनेजर थे उनसे उन्होंने कहा आके कि भाई जावेद भाई इंग्लैंड हम जा रहे हैं खेलने के लिए, लेकिन जब मैं 8 साल का था उस वक्त से मेरी माँ जो है वो मुझे एक बड़ा लस्सी का ग्लास और चार पराठे देती सुबह नाश्ते में, तो वो उसके बगैर तो मुझसे कुछ होता नहीं, तो वो मुझे वहाँ पर कौन देगा। तो जावेद मियांदाद ने कहा कि भाई वहाँ पे इंग्लैंड में बहुत सी पाकिस्तानी फैमिलीज़ हैं, मैं जानता भी हूँ, इंग्लैंड में खेला हूँ, तो मैं उनसे कह दूंगा कि आपको रोज़ सुबह वो लस्सी और पराठे पहुँचा दें। अच्छा, उसमें एक और इस पे क्वेश्चन आ रहा है फिटनेस का। फिटनेस का भी है, लेकिन वो उसमें ये था कि वो उसमें जो हम गए, आप वर्ल्ड कप के अगर मैचेज उठा के देखें 1999, तो उसमें पहले मैच में नाश्ता नहीं आया उनका, फैमिली नहीं पहुंची, तो उन्होंने कहा कि जावेद भाई वो तो आए नहीं, उन्होंने कहा चलो यार खेल लो हम देखते हैं दूसरे मैच में। अच्छा, दूसरे मैच में भी वो नाश्ता नहीं आया, तो वो लिटरली यानी बिल्कुल बाउंड्री की रोप के पास वो रज़ाक बैठ गया, उसने कहा मैं तो खेलूंगा ही नहीं, तो उसको चार बंदों पकड़ के उठाया, उसने कहा भाई आप चलें आप खेलें मैच नहीं आया। तो पहले मैच में वो आई थिंक 3 पे आउट हो गया था, दूसरे में 7 पे आउट हुआ था, एक विकेट लिया था। अच्छा, थर्ड मैच में वो फैमिली पहुँच गई उसको पराठे और लस्सी मिल गई, तो उस वक्त से आप फिर परफॉर्मेंस देखें, 3 विकेट्स 64 रन्स, अगले मैच में 4 विकेट्स। तो आई मीन वो जिस तरह के कॉन्सेप्ट्स हैं उस तरह की मतलब लोगों की, तो यानी ये होता है कि भाई वो क्रिकेटर जो है वो एक बड़ी वेल ग्रूम्ड, जिस तरह के ऑस्ट्रेलिया वगैरह में इंग्लैंड में एकेडमी से आते हैं, हमारे यहाँ तो वो रॉ टैलेंट पे जिस आदमी ने परफॉर्म किया स्ट्रीट क्रिकेट का, यू वेरी वेल सेड। स्कूल सिस्टम्स बहुत अच्छा है, इंटर कॉलेजेट होती है, वो मैंने पर्सनली खेलती है, बिल्कुल। उसके अलावा इंटर बोर्ड होता है, सही, उससे पहले को जो स्कूल कल्चर है ना वहाँ कोई मेरा नहीं है। चैनल है, बिल्कुल, हालांकि स्कूल की क्रिकेट पाकिस्तान में शुरू पाकिस्तान में हुई उससे ही थी, स्कूल क्रिकेट इतना मशहूर था, एक बहुत ही ज़बरदस्त उस ज़माने में शील्ड होती थी कि रूबी शील्ड, रूबी शील्ड जो थी वो उसमें यानी उसके लिए खेलना एक बड़ा प्रेस्टीज, हालांकि वह स्कूल लेवल की थी, लेकिन उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त होता, इतनी बड़ी बड़ी टीमें वहाँ पर स्कूल्स की खेल रही होती थी, और एंड में आके वो बिल्कुल इट बॉयल डाउन टू समथिंग लाइक 12 टीम्स, और इतना ज़बरदस्त कॉम्पिटिशन, वो सब खत्म हो गया। रिसेंटली 2 साल पहले PCB ने एक इनिशिएटिव लिया था मेरे ख्याल से जी,
स्कूल क्रिकेट उन्होंने स्कूल क्रिकेट जी जी दोबारा लिया, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि उसके बाद दोबारा वो कंटिन्यू सस्टेन नहीं हुआ, बिल्कुल सही। एचबीएल ने स्पॉन्सर किया था, बड़ा एक बड़ा वो था कि सारे स्कूल आए थे उसमें, आए थे बिल्कुल आएगी, लेकिन फिर वो आगे कंटिन्यू नहीं कर पाए। अब उसका कोई एक्स वाई ज़ेड रीजन कोई नहीं, बहुत ज़रूरी है बिल्कुल आप जैसे कह रहे हैं। अच्छा इंटर बोर्ड की जब आप बात करें तो उसमें हाउ डिड यू फाइंड द स्टैंडर्ड, यानी उसमें रूल्स वगैरह के तहत खेला गया था, पूरा प्रॉपर खेला गया था? जो मेरा एक्सपीरियंस उसका गुजरा था, मेरा काफ़ी अच्छा गुजरा था, बट उसमें प्लेयर के स्टैंडर्ड्स भी अच्छे थे, प्लेयर्स वगैरह, राइट राइट, लेकिन वही ग्राउंड स्टैंडर्ड्स वगैरह। और वो आपको याद होगा कि एक इंटर बोर्ड के पीछे ग्राउंड है, अच्छा और दूसरे मतलब एक सेमीफाइनल था हमारा मेरे ख्याल से कोरंगी ढाई कोई करके कॉलेज था, उसमें कोई एक कोई फर्स्ट क्लास का प्लेयर था फाइनल में एक, लेकिन उसमें ये था कि एक जिना की टीम थी, राइट, जो उसमें मैंने जो नोटिस किया है कि वहाँ पे काफ़ी प्लेयर्स को एडवांटेज इस तरीके से मिलता था इंटरबोर्ड के लिए, कॉलेजेस जो लेते हैं अभी उनके पढ़ाई एकेडमिक्स काफ़ी कॉम्प्रोमाइज होती है, क्योंकि वो लेते ही इस बेसिस में अच्छा आप खेलेंगे। ओके, नहीं तो ये वो जब पहले बीच में इंटर के पेपर क्लियर होने का एक वो था, तो उसमें लिटरली मैंने उसमें उस टूर्नामेंट में मैंने पहली दफ़ा सुना था ये कि सारे जो बड़े प्लेयर्स हैं वो लोग कॉलेज से खेलते थे कि कॉलेज बोलते थे कि आपके पेपर्स हम करवाते हैं, नहीं एग्जाम है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये भी कल्चर रहा है आई नो, लेकिन वो यही है कि उस तरह से क्रिकेट यानी कम होती जा रही है, तो टैलेंट भी कम आ रहा है। अब उसकी ज़्यादातर ऐसी यानी स्टोरीज हैं, जिस तरह के अनवर अली जो एक ऑलराउंडर है पाकिस्तान का, वो उससे एक दफ़ा मैंने इंटरव्यू लिया था, तो उसने कहा कि मैं टॉवल फैक्ट्री में काम करता था, और उसने कहा कि मेरी इतनी लंबी शिफ्ट थी ऑलमोस्ट, यानी वो कहता था कि 17 आवर्स की मेरी शिफ्ट होती थी, और आके बस मैं बिल्कुल सो जाता था, इतना थका हुआ होता था, लेकिन उसमें उसने वो कह रहा था कि मुझे इत्तेफाक़ से वहाँ पे एक जो फैक्ट्री थी टॉवल की, उसके बाहर गली में कुछ लड़के खेलते थे, उनके साथ मैंने क्रिकेट खेलना शुरू किया, और फिर टेप बॉल जो कराची में एक ख़ास चीज़ है, तो टेप बॉल से उसने शुरू की, और इतनी फास्ट वो करता था कि वहाँ पे कुछ लड़कों ने कहा कि भाई तुम अप्लाई करो इस कैंप के लिए, और फिर इस तरह से वो आया। तो वो वहाँ पे टॉवल फैक्ट्री में वो कह रहा था कि उसकी जो सैलरी थी वो टोटल 7,500 थी, एंड देन इमीडिएटली जो फर्स्ट टीम उसने ज्वाइन की वहाँ पे उसको 25,000 मिले, और फिर पाकिस्तान, तो वो उस तरह की डेफिनेटली ये बात है कि वो बिल्कुल रॉ टैलेंट है, जिसे कहते हैं इत्तेफाकिया शुरू कर दी क्रिकेट, और फिर बिकम मनी इज मेन फैक्टर मेरे ख्याल से। लेकिन इंटरबोर्ड की जो आप बात कर रहे थे उसमें तो वो मैंने क्वालिटी वाइज इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो जिनके जिस मेरी टीम अली खान था वो अभी 19 खेल रहा है, ठीक है, अंडर 19 खेला पाकिस्तान से, ठीक है, उसके अलावा मेरे जो अगेंस्ट में जुना के अगेंस्ट जो थे वो उसमें हसन मोहसिन था, फादिस बुखारी, ये बड़े ये सारे लड़के जो थे वो लोग मतलब बेसिकली जहाँ पे वो क्रिकेट खेल रहे थे स्टैंडर्ड से वो इंटर कॉलेज खेल रहे थे, दैट मींस के देयर इज समथिंग के उसमें प्रेस्टीजियस चीज कोई है इंटर कॉलेज में, राइट राइट, कि वो लोग खेलने के लिए तैयार हैं, राइट, नहीं दैट्स नाइस टू हियर यार, इनकरेजिंग बात है कि इस लेवल का टूर्नामेंट भी हो रहा है, और कम से कम हो तो रहा है ना, एटलीस्ट हो रहा है, वो हर साल होता है, मुझे वो उसका एक्सपीरियंस अच्छा था। उसके बाद अभी रेड बुल कराता है, लेकिन वो जना की टीम जिसमें और के यूआर जना, ये है कि लेकिन कुछ कॉलेजेस हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस हैं जो इससे बहुत वो करते हैं आइडलाइज, राइट, क्योंकि हाँ एक अलग स्पोर्ट्स कोटा रखते हैं उसमें फिर प्लेयर्स जाते हैं। मसले के बड़े लेवल पे तो एक चीज़ ठीक हो गई फाइनेंशियली, और वो जैसे मैंने आपसे इससे पहले बात करा था जी जी, लेकिन छोटे लेवल पे क्या हुआ? हाँ ये बात है एग्जैक्टली, वही मैं कह रहा था ना कि उसमें वही चीज़ है कि स्कूल क्रिकेट वगैरह जो बात हो रही है कि वहाँ से इनकरेजमेंट होना चाहिए। अच्छा यहाँ एक बहुत बड़ा गैप नहीं है दो चीज़ों में? हाँ नहीं बहुत बड़ा गैप है, दूसरे की वही मैं कहता हूँ एक हर चीज़ का एक यानी वो एक कल्चर होता है ना जैसे मेंशन कि कोई किसी किस्म का एक यानी आपको नज़र आए कि उस लेवल पे स्कूल्स खेल रहे हैं, फिर कहीं जाके उन बच्चों की तस्वीरें छप रही हैं या उनके कोई खबरें आ रही हैं, दे विल बी वेरी हैप्पी टू परफॉर्म कि आगे फिर आगे चलें फिर आगे उससे आगे बढ़ें, तो ये बिल्कुल डेफिनेटली कोई इंसेंटिव। अभी बैंक आपने सही कहा कि अभी बैंक ने इसको बड़ी सही लेवल पे पिछले साल किया था, लेकिन पता नहीं क्यों इस साल हुआ नहीं, बिल्कुल सही है, इसको पॉइंट आउट करना चाहिए। मेन के जो गैप आ रहा है जैसे अभी इन्होंने चेंज करा, अब मैं उसके अलावा अभी डोमेस्टिक परफॉर्मेंस में बात करता हूं, डोमेस्टिक का हमारे जो कितना लेवल है और इंटरनेशनल लेवल क्या है, बिल्कुल, जो जैसे अभी मेरे काफ़ी जो फ्रेंड्स हैं मैं अपनी एज ग्रुप को बताऊंगा उन्होंने बहुत उसमें से डीमोटिवेट होकर छोड़ दी के
इतना बड़ा गैप है. आप जो आपने सही तो कर दिया, डिपार्टमेंट हटा के जो काउंटी वाला जो फॉर्मेट है अच्छा क्लब्स वाला, वहां तक का क्या है? जैसे पीएसएल का अभी तक कोई क्राइटेरिया नहीं है पीएसएल खेलने के लिए, कोई क्राइटेरिया नहीं, बिल्कुल सही. इस तरह उन क्लब्स का क्या क्राइटेरिया होगा, या वही अब वही पीएसएल का जैसे क्राइटेरिया है कि आपको कोच को कोई लड़का पसंद है कुछ जानने वाला, मतलब अच्छा ऑब्वियसली टैलेंटेड बट उसकी नजर में तो आ रहा है जो एक टैलेंट है नॉर्मली जो जो जिसकी नहीं है जिसने नहीं देखा जो निकल गया आपसे वो उसका क्या है? नहीं नहीं बिल्कुल सही है. अभी मोहम्मद हसनैन जो एक पाकिस्तान का फास्ट बॉलर आया था उससे मैं बात कर रहा था, तो ही जस्ट प्लेड टू मैचेस और तो वो ये कह रहा था कि वो हैदराबाद सिंध का रहने वाला है, तो उसको वो कह रहे थे कि जो ट्रायल में लड़के आए थे तो उन्होंने 120 शॉर्टलिस्ट किए थे, तो उसमें पेस की वजह से तो वो आ गया था, लेकिन जब फाइनली उन्होंने 36 किए तो इसको कह दिया कि भाई तुम्हारा तो एक्सपीरियंस तुम इरेटिक हो, तुम्हारा डायरेक्शन सही नहीं है, तो वो कह रहा था कि मैं बाहर जाके खड़ा हो गया. तो वो बता रहा था कि जो वहाँ पे उस वक्त कैंप कमांडेंट थे उसके आफ्ताब बलोच साहब, तो वो कह रहे थे उन्होंने कोई शॉट मारा और वो इसके पास बॉल आई, तो इसने सिर्फ हाथ घुमा के उनको बॉल की वापस फेंकी बॉल, तो वो बोल्ड हो गए. तो उन्होंने कहा भाई तुम आओ अंदर, तुम कौन हो? तो उसने कहा मैं हसनैन हूँ. तो उसने कहा तुम यहाँ पे क्यों नहीं, तुमने तो पहली बॉल में मुझे बोल्ड कर दिया. तो उसने कहा सर मैं तो 120 में तो था लेकिन 36 में नहीं. तो इस वजह से नजर में, जैसे सेट ना इत्तेफाक से वो नजर में आ गए, तो वो इत्तेफाक से वो तो 120 सेलेक्ट हो गए. वो 120 किस तरह हुए? मेरा जो पहले जो उन्होंने लाहौर कलंदर को मैं आइडलाइज करता हूँ, सीज में उन्होंने टूर्नामेंट कराया, सही सही. लेकिन जो कराची किंग्स का अभी जो उन्होंने ट्रायल्स करे थे आपको याद होगा, पहले सीजन या पहले या दूसरे में राशिद लतीफ वगैरह भी, जी हां वो क्या उनके अंडर, उसकी हालत आप अगर आप तो नहीं गए होंगे उस, मतलब आप या उसमें होंगे जो मैं अपने लेवल में बता रहा हूँ कि सारे हम लोग जो कॉलेजेस छोड़ छोड़ के गए थे वहाँ पे, ठीक है ठीक, वहाँ पे कोई सिस्टम नहीं था. अच्छा ओके, बिल्कुल रैंडम यानी सिलेक्शन. मैं 4 घंटे खड़ा रहा हूँ हम लोग इस तो हमारे साथ, मैं तो चले मैं तो आई किसी होप में नहीं था क्योंकि मैं तो कोई कोई खेल रहा था, जो जोन वगैरह के लड़के थे किसी वगैरह के, ठीक है वो लड़के खड़े रह रहे के रह गए, वो उन्हें आदत थी, जैसे आप बता रहे थे कि वो छलांगे मार मार के अंदर कूद के गए हैं, लेकिन कुछ नहीं हुआ भाई एंड में. मुझे जहाँ तक रिपोर्ट आई है 7 बजे 8 बजे तक मुझे दोस्त ने बताया, उसने बोले वो सारे लड़के बाहर ही खड़े रहते हैं, जी जी अंदर से उन्होंने 4-5 उनके अलग, अलग राशिद लतीफ के कस्टम वो जो बोले उनके जो अपने 5-6-10-20 लड़के थे उन्होंने अंदर नेट किए, सबने उन्हें ऊपर से खड़े होकर देखा, जी हाँ जी खत्म हो गया. नहीं बिल्कुल उस पर क्रिटिसिज्म हुआ था और हम लोगों ने न्यूज़पेपर में भी अपना दिया था, बिकॉज उसमें हालांकि वैसे राशिद लतीफ बहुत नॉलेजेबल आदमी है और फेयर भी कहलाते हैं, लेकिन उसमें उस दिन बड़े लोगों को शिकायत हुई बिकॉज वो कराची इतना बड़ा शहर है, आप एक बंदे को ब्लेम कर सकते हैं उसमें? नहीं नहीं ऑफ कोर्स ये बात तो है, पूरा सिस्टम उन्होंने बताया था कि हम लोगों ने 1996 में या आई थिंक 95 में एक कैंप लगाया था यहाँ पे, उसमें सिकंदर वक्त भी थे, अब्दुल कादिर मरूम बेचारे इनका डेथ हो गई, ये लोग कैंप को कर रहे थे. उन्होंने कहा कि हम लोगों ने अपने हिसाब से यानी बहुत ज़्यादा वो किया कि भाई वो यानी अगर हम करेंगे तो 1500 लड़कों को हम देखेंगे इसमें, तो वो कह रहे थे कि कैंप का जो हमने अनाउंस किया था उसमें 20,500 लड़के आए, 20,000 हमें जगह नहीं रही, तो उन्होंने कहा कि भाई लड़के आना चाहते हैं वो करना चाहते हैं लेकिन उसमें क्या वी हैड टू लुक एट 1500 और उसमें से भी हमें हार्डली 100 सेलेक्ट करने थे, तो वो बड़ी ज्यादा लगती है. और इसीलिए ये जो टीम का जो तुम कह रहे हो कि वो 16 का स्ट्रक्चर आ गया ना, वो ठीक है, ये जो है कॉम्पिटिटिव क्रिकेट, अब कायदे आजम कॉम्पिटिटिव तो हो जाएगी लेकिन रिप्रेजेंटेशन कहाँ से मिलेगी? सिर्फ कराची से कोई 6 टीमें बन सकती हैं, इतने लड़के हैं. एग्जैक्टली एक टीम आप कहाँ के कायदे आजम करके भी इन्होंने फॉर्मेट चेंज करा और सब कुछ चेंज करा, इट वाज रियली गुड. बट मैं अभी उन्होंने इंस्टा फॉलो करा था, आप उसकी लेवल की बात करें कि यहाँ पे आबिद अली ने 200 कर दिए, मोहम्मद रिजवान ने 150 कर दिए, 200 लाइन से मेरे पास लाइन से बहुत ज्यादा किस किस्म के सही सही इंटरनेशनल स्टैंडर्ड वो नहीं है. नहीं है बिल्कुल सही बात है, ये लोग जाके न्यूजीलैंड के पिच पे खेलेंगे तो क्या करेंगे? बिल्कुल, तो उसका क्या कोई हल है? क्योंकि डोमेस्टिक की हमेशा से हालत है. जी जी, जब खुर्रम मंजूर ने कम बैक किया था सही, तो जिस सबने उसे बोला था कि पर्ची पे आया जो भी आया जैसे भी आया सोर्स से, वो सही आया था. उसके डोमेस्टिक में 11 मैचों में 9 सेंचुरियां थी. बहुत सेंचुरी, बिल्कुल सही कह रहे हैं, 11 पे 9 सेंचुरियों में क्यों नहीं आएगा? हाँ नहीं ठीक, लेकिन उसकी परफॉर्मेंस आगे बता रही है कि इंटरनेशनल लेवल नहीं खेल रहा. हाँ हाँ नहीं नहीं बिल्कुल आपकी बात सही. अच्छा उसमें होता है कि ये भी एक नेगेटिव एटीट्यूड सीनियर प्लेयर्स का भी है कि भाई यहाँ पे फास्ट विकेट नहीं बनाओ वरना वो एक्सपोज हो जाएंगे. वो इस तरह के आई रिमेंबर कि 3 साल पहले जब मैं लाहौर गया था तो वहाँ पे ये था कि आई वेंट टू पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ऑफिस ऑल्सो, तो वहाँ जो उनके मीडिया मैनेजर थे उस ज़माने में नदीम सरवर एक साहब थे, वो उनके पास एक ग्राउंड्समैन बैठा हुआ था, तो उन्होंने कहा 5 मिनट आप बाहर बैठ जाएं रिशाद साहब, वो फिर अभी तो वो बंदा रो रहा था, फिर वो चला गया तो ग्राउंड्समैन, तो उन्होंने बताया कि भाई ये मोहम्मद
اس نے پچ بنائی تھی فیصل آباد کی, تو وہ محمد حفیظ کی جو ٹیم تھی کوئی آئی تھنک لاہور کی, وہ 146 پہ آؤٹ ہو گئی. تو اس نے کہا کہ یہ پچ کس نے بنایا, اس کو سسپینڈ کرو. پچ پہ دھوکا تو اس نے کہا بھائی اس کو سسپینڈ کر دیا. تو وہ اس کمپلین کر رہا تھا کہ سر میں نے گھاس اس پہ چھوڑی تھی, ایک اچھی فاسٹ پچ بنائی تھی, مجھے سسپینڈ کر دیا. تو یہ ایٹیٹیوڈ ہے کہ وہ خود نہیں چاہتے, باہر جا کے وہ کیا کریں گے وہ لوگ. اس سے ایک اور واقعہ بھی یاد آیا مجھے, ایک ریجن میں ایک لڑکا کھیلتا تھا, اس نے مجھے ایک واقعہ بتایا تھا پچ کا. جی جی, میری اس سے بحث ہوئی تھی کہ وہ جو ایک نارمل یہاں کی ڈبیٹ ہے کراچی کے لڑکے ہی نکلتے ہیں اور لاہور اسلام آباد کے ادھر پنجاب کے نکلتے ہیں, لابی ہے, ضروری بھی نہیں ہے یہ. اس پہ بحث مطلب اس ٹائم پہ تو میں کافی چھوٹا تھا, تو میں بحث کر رہا تھا, اس نے مجھے بتایا, اس نے بولا کہ میں بتاتا ہوں تمہیں, میں تھا چھوٹا, وہ اس وقت سینئر تھا. ہاں مطلب بولے ہمارا میچ تھا لاہور سے, رائٹ, صحیح ہے. اس نے بولا کہ ہمارے جو ٹاپ کے یہاں پہ بیٹسمین تھے نا, صحیح, وہاں کے پیسرز دیکھ کے ایک دوسرے سے بولتے یار جا کے تم چلے جاؤ اوپن کرنے. اچھا اچھا, وہ پلیئنگ کنڈیشن پہ بات ہے, یہ لیول ہے. آپ اوپنر ہو اور آپ ڈریسنگ روم میں آپ کوئی ریجن کھیل لو یا کچھ کھیل لو, بولو وہاں پہ آپس میں بحث کرتے ہیں تم چلے جاؤ اوپن کرنے. بول رہے ہیں کہ یہ کانفیڈنس لیول تھا کہ انہیں فیس ہی نہیں کرنا تھا, بولے پچز اچھی ہیں, تیز نہیں, بہت اچھی, بالکل صحیح. وہ ایک نیچرلی ان کے پنجاب وغیرہ کے گراؤنڈ جو ہے وہ فرم گراؤنڈز ہیں, بالکل گھاس وغیرہ ان کے اوپر ہوتی ہے. تو اچھا, یہاں پہ اپنے مجھے پتا ہے کہ انسٹیٹیوٹ آف بزنس مینجمنٹ کی بھی اپنی ایک ٹیم کرکٹ کی رہی ہے, تو آپ لوگوں کے یہاں پہ بھی کمپٹیشن ہوتے ہیں یا آپ لوگ کمپیٹ کرتے ہیں باہر؟ بالکل ہوتا ہے, میں بھی تھا, میں ریسنٹلی تھا, اب تو خیر بہت اس میں ہو گیا ہوں, شروع کے دو سال میں نے کھیلا اس میں, اٹ واز ریلی گڈ. اچھا ایک ٹورنامنٹ ہوتا ہے, ایک ایچ ای سی کا ہوتا ہے, 40 اوور والا ٹورنامنٹ ہوتا ہے, وہ ایک اچھی کوالٹی کا ہوتا ہے, اسٹینڈرڈ کا ہوتا ہے, جس میں کے یو وغیرہ یوزلی. یہ اس بار کی ٹیم یہ ہے کہ اس بار تھوڑی جو اسکول کلچر ہے بیکن ہاؤس وغیرہ پرائیویٹ اسکولس وغیرہ, انہوں نے اچھی ایک ٹیم اپنی نکالی ہے ریجن کی, ادھر سے زیادہ تر بچے آ رہے ہوتے ہیں, تو ایک اچھا اسٹینڈرڈ ہم نے ادھر ٹیم کا مینٹین ہوا ہے ابھی ریسنٹ ایئرز. رائٹ رائٹ, نہیں بالکل, یہاں پہ ویسے اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہیں اللہ کا شکر ہے, میں نے دیکھا ہے کافی یہاں پہ باسکٹ بال کورٹ بھی بنا ہوا ہے, اور اس سے تو ابھی اس سے ہیلدی انوائرمنٹ ہوتا ہے کہ اگر آپ پڑھائی بھی ہے اکیڈمکس کے ساتھ اسپورٹس بھی ہے. اور میں نے خود ابھی پبلک اسکول سے پڑھا ہوا ہے, تو وہاں تو کمپلسری تھا, وہ ایک زمانے میں جس زمانے میں ہم نے پڑھا تھا اس زمانے میں تو یہ تھا کہ اٹ واز اے 9 to 5 اسکول, اب کسی کو یقین نہیں آتا, بورڈنگ آورس تھے اس کے, بالکل بورڈنگ آورس کے جو اسکولس ہوتے ہیں, تو 9 to 5 لاسٹ جو 1.5 آور تھا وہ کمپلسری اسپورٹس آور تھا, اور اس میں کچھ نہ کچھ آپ کو کھیلنا تھا. ابھی پبلک اسکول از سو بگ, وہ کوئی ایک میل کا تو اسکول ہے, تو اس میں گراؤنڈز اتنے تھے, تو اس میں کوئی بھی باکسنگ, ایتھلیٹکس, جمناسٹکس. تو میں نے پرسنلی جمناسٹکس کی تھی چوز, اور میں نے ابھی نے جمناسٹ میں نے یہاں کراچی کو بھی ریپرزینٹ کیا تھا. تو یہ دیکھیں ایک ہیلدی انوائرمنٹ بہت ضروری ہے, کہ آپ کو جا کے ایک پرفیکٹ ایک بیلنس آتا ہے پوری پرسنالٹی میں. تو نہیں یار, ہمارا ریئلی نائس چیٹنگ ود یو ہیئر, اور مجھے تمہاری یعنی خاص طور پہ اسپورٹس نالج سے میں بہت امپریس ہوں, کیونکہ جو چیزیں تم فالو کر رہے ہو, جس طرح کے کرکٹ ٹورنامنٹس ہو بھی رہے ہیں آج کل, اور جو ابھی سا بتا رہے ہو کہ جس نے سینچری بنائی, ڈریم فار می بٹ آبویسلی نہیں کروا دے. نہیں نہیں, وہ بہرحال یار وہ موٹیویشن رکھنا چاہیے کسی لیول پہ, انشاءاللہ تعالی وہ شوق تو ختم نہیں ہوتا. ہاں شوق ختم نہیں ہوتا بالکل. تو عمار تھینک یو ویری مچ, اور اٹ واز اے گڈ سیشن. نہیں تھینک یو ویری مچ, اوکے.